बर्ड्स के एक अच्छा कलर बनाने के लिए अच्छे बच्चे पैदा हो, कौन सा पेयर किसके साथ लगाया जाए ये बताऊंगा दोस्तों वीडियो के एंड में। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि कौन सा कलर सबसे अच्छी ब्रीडिंग करता है और किस कलर के बच्चे सबसे ज़्यादा अंडे होते हैं और बच्चे होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि जो मेरी कॉलोनी के अंदर इतने सालों में मैंने महसूस किया और फील किया है, सभी बर्ड अच्छी ब्रीड करते हैं, पर इनमें सबसे अच्छी ब्रीड करने वाला कलर होता है हरा कलर। जी हाँ दोस्तों, ग्रीन कलर सबसे अच्छी ब्रीडिंग करता है क्योंकि ये वाइल्ड कलर होता है और नेचर में भी यही पाया जाता है। तो इससे अच्छा ब्रीडिंग मेरी नज़र में कोई नहीं करता। और बाकी तो दोस्तों हरी बर्ड अच्छी ब्रीड करता है अगर उसको आप अच्छी डाइट प्रोवाइड कर रहे हैं, अच्छा उसका आपने फूड इंटेक अच्छा रख के रखा है। मेरे यहाँ पर कॉलोनी के अंदर सभी बर्ड बहुत अच्छी ब्रीडिंग करते हैं। आप